हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी आप अपने किसी भी टेक्स्ट पे टाइपराइटर का इफ़ेक्ट किस तरह से लगा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ आपने आना है न्यू टैब पे और यहाँ आपने लिखना है typer.js। ठीक है, ये फर्स्ट वाली वेबसाइट पे आ जाएंगे हम। यहाँ पे डॉक्स में आ जाएंगे और आपने ये वाला लिंक कॉपी करना है। कॉपी करके अपने पेज की सेटिंग में हेडर में आके आपने यहाँ पे पेस्ट करना है। ठीक है, इस तरह। अच्छा जी, नेक्स्ट काम हमने क्या करना है। नेक्स्ट काम, इन्होंने पी में टेक्स्ट लिया है और उसको क्लास दी है टाइपर की। ठीक है, तो हम भी पी में टेक्स्ट लेके इन्होंने स्पैन लिया हुआ है। ठीक है, तो हमें भी सेम ऐसे करना होगा। यहाँ पे मेरे पास हेडिंग है, एच का टैग है। ठीक है, मैं इसको ले लेती हूँ स्पैन में। स्पैन में लेने के बाद मैं इसको दे दूंगी टाइपर की क्लास। ठीक है, यहाँ फिर आप आ जाएंगे सेटिंग में और कुछ हमें एट्रीब्यूट्स देने होंगे, जैसे इन्होंने दिए हुए हैं डेटा डिले। ठीक है, डिले कितना होना चाहिए इसी टाइपर की क्लास को देंगे आप। ठीक है, लेट्स से मेरे पास 200 है। नेक्स्ट हमारे पास होगा डेटा वर्ड्स, यानी कौन कौन से वर्ड्स आपके पास आने चाहिए इस इफेक्ट में। मैं यहाँ पे वर्ड ऐड करते देती हूँ क्रिएटिविटी। ठीक है, कॉमा लगाना है। सेकंड वर्ड होगा मेरे पास इनोवेशन। ठीक है, और लेट्स से लास्ट वर्ड मेरे पास होगा इम्पैक्ट। ये मैंने यहाँ पे 3 वर्ड ऐड कर दिए। ठीक है, अच्छा, और कौन कौन से एट्रीब्यूट हैं यहाँ पे हमारे पास। डेटा लूप का एट्रीब्यूट है, लूप का एट्रीब्यूट हम लगा सकते हैं। कलर्स का एट्रीब्यूट है, मैं ये लगा के देखूंगी। ठीक है, कलर्स में पहला कलर आ जाए पर्पल में, सेकंड आ जाए रेड में, कॉमा थर्ड आ जाए ग्रीन में। ठीक है, इसको पब्लिश करूंगी। नाइस, फर्स्ट वर्ड आ गया मेरे पास। यहाँ पे रेड में सेकंड वर्ड आ गया और ग्रीन में हमारे पास आएगा इम्पैक्ट। ठीक है, तो ये इफ़ेक्ट आप कितना आसान तरीके से लगा सकते हैं typer.js के एट्रीब्यूट के ज़रिए से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।